अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। चिल्टन लाइफ में आप सब लोगों को खुशामदीद। जनाब, रोजे कैसे गुजरे आप सब लोगों के। अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग जहां पर भी रहें खुश रहें और सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी आप लोग गुजारें, या इलाही आमीन। जनाब, आज मेरे पास आप लोगों के लिए किशमिश ऑर्गेनिक की हेयर रिपेयर क्रीम मास्क है जो कि स्मूथ एंड शाइन है और ऑल हेयर टाइप्स के लिए ये बहुत ज्यादा सूटेबल है। अच्छा, कहने को ये सिर्फ एक मास्क है, लेकिन ये आपका मल्टी फंक्शनल मल्टी पर्पज मास्क है। मतलब ये क्या नहीं करेगा आपके बालों के लिए। आपके बालों का सबसे पहले तो जो डैमेज है ना, ये उसको प्रिवेंट करता है और आपके बालों के गिरने को ये रोक देता है। उसके बाद एक बहुत बड़ा मसला है स्पिटेंट्स का। ये स्पिटेंट्स को स्मूदन बना देता है और क्योंकि ये हमारे बालों की ड्राइनेस को खत्म करेगा, इसके अंदर इस किस्म की चीजें हैं, तो ड्राइनेस को खत्म करके बालों में मॉइस्चर लेवल ऐड करता है और जब ड्राइनेस खत्म होती है तो बालों में ऑटोमेटिकली शाइन आ जाती है। हमारे बालों को ये रीहाइड्रेटेड बना देते हैं और क्यों ना हो इसके अंदर इस किस्म के मजे मजे के इंग्रेडिएंट्स है ना। मतलब इसके अंदर मैंगो फ्रूट है, इसके अंदर एवोकाडो फ्रूट है, इसके अंदर मोरिंगा ऐड किया गया है, कैमोमाइल के बेनिफिट्स इसके अंदर है, इसके अंदर जोजोबा ऑयल, लेवेंडर ऑयल, रोज ऑयल है इसके अंदर। तो जनाब, इसके जो बेनिफिट्स हैं उसके ऊपर बाद में बात करेंगे। मतलब जितने भी ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर मौजूद हैं, जिन सबको कंबाइन करके इस एक मास्क को तैयार किया गया है, उनकी फायदियत के ऊपर बाद में बात करेंगे। पहले चल के आप इसके रिजल्ट्स देखें, इसकी एप्लीकेशन देखें और उसके बाद फिर बात करते हैं। रिजल्ट्स आप लोगों ने देख लिए जो कि बिल्कुल वाज़ेह है, मुझे और कुछ कहने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब अगर हम इसके नेचुरल इंग्रेडिएंट की बात करें ना, तो आप कहेंगे कि चलो ऑयल्स की हद तक तो ठीक है, पता चलता है कि ऑर्गन ऑयल, जोजोबा ऑयल, लेवेंडर ऑयल, ये सब चीजें जो है ये बालों के लिए बहुत अच्छी होती हैं, ठीक है। लेकिन मैंगो फ्रूट क्यों ऐड किया गया है इसके अंदर? तो देखें, मैंगो जो होता है ना, इसके अंदर बहुत अच्छी खासी अमाउंट में विटामिन ए होता है और आपको पता है कि विटामिन ए बालों की ग्रोथ को इनकरेज करता है, सीबम की प्रोडक्शन को इनकरेज करता है, जिससे कि बालों में मॉइस्चर का लेवल इनहेंस होता है। हमारे जो स्कैल्प होते हैं ना, वो बहुत ही ज्यादा हेल्दी होते हैं। एवोकाडो की अगर हम बात करें तो एवोकाडो रिच सोर्स ऑफ बायोटीन और विटामिन बी कम्प्लेक्स होता है। इसके अंदर जो मिनरल्स है, मैग्नीशियम और पोटाशियम, ये जो हेयर क्यूटिकल्स सेल होते हैं ये उनको सील कर देता है, जिसकी वजह से स्मूथनिंग और शाइनिंग का बहुत अच्छा इफेक्ट आता है और ब्रेकेज जो होता है ना बालों का, वो बिल्कुल प्रिवेंट हो जाता है। हेयर रिपेयर मास्क में मोरिंगा इसलिए ऐड किया गया है क्योंकि ये पावर हाउस है उन तमाम इंग्रेडिएंट्स का जो कि हम अपने बालों के ऊपर अप्लाई करते हैं। इसके अंदर ना लार्ज अमाउंट में रिच मिनरल्स हैं जो कि जैसे कि जिंक है। जिंक हमारी हेयर प्रोडक्शन के लिए बहुत ही जबरदस्त है। इसके अंदर पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो कि केराटिन की प्रोडक्शन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये बालों में लस्टर ऐड करता है, शाइन ऐड करता है, बालों की हेल्थ को रीस्टोर करता है। कैमोमाइल को अगर आप हेयर ट्रीटमेंट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं ना, तो हेयर ग्रोथ तो इससे होती ही है, आपके बाल फुलर और थिकर नजर आते हैं, बालों को नरिश कर देता है, ठीक है। लेकिन ये आपके बालों से डैंड्रफ को बहुत अच्छे से रिमूव कर देता है। फिर जोजोबा ऑयल की बारी आ जाती है तो जोजोबा ऑयल में बहुत ही एसेंशियल मिनरल्स और विटामिन्स हैं जो कि हमारे बालों को हेल्दी बनाते हैं, उन्हें नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। इसके अंदर विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन ई है। इसके अंदर जिंक, कॉपर वगैरह मौजूद है, जिससे जो है बालों का जो डैमेज है वो रिपेयर होता है। ऑर्गन ऑयल के बारे में अगर हम बात करें तो ये ना सिर्फ हमारे बालों को बहुत अच्छा खासा मॉइस्चराइज कर देता है, बल्कि
डेली बेसिस पर होने वाला जो डैमेज होता है ना बालों का, ये उसको प्रिवेंट करता है, स्प्लिट एंड्स को रिमूव करता है, ब्रेकेज को रिमूव कर देता है बालों में से। और अगर हम बात कर देते हैं लिवेंडर ऑयल की, तो लिवेंडर ऑयल के अंदर पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। तो बालों में किसी किस्म का कोई भी प्रॉब्लम होता है, आपको इरिटेशन हो जाती है, आपको कोई डैंड्रफ वगैरह होती है, उसको ये बहुत अच्छे से रिमूव कर देता है। उसके अलावा ये आपका एंटी लाइस भी है, यानी कि अगर आपके बालों में जुए हैं तो उसका खात्मा हो जाता है इससे। लिवेंडर ऑयल से ना सिर्फ आपको कूलिंग कामिंग वाला इफेक्ट आता है, बल्कि इसके अंदर जो फ्रेग्रेंस है ना, वो आपकी सेंसेस को भी रिलैक्स करने में हेल्प करता है। तमाम नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के बेनिफिट्स को यकजा करके हेयर रिपेयर क्रीम मास्क को तैयार किया गया है। अगर आप इस मास्क को बाय करने में इंटरेस्टेड हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसके लिंक्स मिल जाएंगे। अदरवाइज आप किशमिश ऑर्गेनिक की वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं, वहां पर आपको बहुत से यूनिक प्रोडक्ट्स जो हैं वो देखने को मिलेंगे। सो गाइज, यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल लगी हो, तो इसको जरूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी क्लिक किया करें ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो बर वक्त मिलते रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।